अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अपने चैनल होमियो डॉक्टर हुमा पे आप सबको वेलकम कहती हूँ। मैं आपकी डॉक्टर हुमा चिश्ती, वाइस प्रेसिडेंट सीओएच पाकिस्तान। आज बात करूँगी आजकल के ही प्रॉब्लम के बारे में, कॉमन कोल्ड, कफ एंड फ्लू के हवाले से बात करूँगी। यानी आम नज़ला ज़ुकाम और खांसी जिसकी शिकायत आजकल हर किसी को है। चेंज ऑफ वेदर के साथ ये इन चीज़ों का सामना करना पड़ता है। इसको हम एलर्जिक रेनाइटिस और वेजोमोटर रेनाइटिस भी कहते हैं। मेडिकल टर्मिनोलॉजी में इसका जिक्र ऐसे ही किया जाता है। वेजोमोटर इम्बैलेंस होने की वजह से ऐसा होता है। एक्चुअली होता क्या है कि ब्लड वेसल्स का कैपिलरीज पर चेंज हो जाता है, यानी कि ब्लड वेसल्स जो हैं उनका कैलिबर चेंज हो जाता है और उसकी वजह से एलर्जिक राइनाइटिस होता है। ये एक स्पेसिफिक सेंसिटिविटी रिएक्शन होता है। कॉमन कोल्ड एंड कुराइजा जो है कह लीजिए, या फ्लू कह लीजिए, अमूमन ये पर्सन टू पर्सन कम्युनिकेट करता है। ना सिर्फ ये पर्सन टू पर्सन कम्युनिकेट करता है बल्कि इसके साथ ही साथ क्या होता है कि स्नीजिंग भी होती है, कफिंग भी होती है, यू कैन से ये चीज़ें होती हैं। और होता क्या है, एक्चुअली मैकेनिज़्म क्या है कि नोस्ट्रिल्स की जो म्यूकस मेम्ब्रेन्स होती हैं वो इन्फ्लेम हो जाती हैं, या तो वायरस की वजह से, या इसके बाद फिर ऐसा भी होता है समटाइम, यानी प्राइमरी रीज़न तो वायरस है, ठीक है। सेकेंडरीली ऐसा भी होता है कि इन्फेक्टिव ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनकी वजह से ऐसा होता है, लाइक एन कैटरालिस होता है, फिर न्यूमोकोकाई है, स्ट्रेप्टोकोकाई है, एच इन्फ्लुएंजा है, स्टेफलोकोकाई है, इनके ज़रिए ऐसा होता है। जबकि लोकल कॉजेज़ में क्रॉनिक इन्फेक्शन हो सकती है कोई, जिसकी वजह से ये कॉमन कोल्ड और कोराइजा हो जाता है, और फ्लू, कफिंग वगैरह ये सब। इसके अलावा कोई स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी भी हो सकती है नोज़ के हवाले से, ठीक है। और फिर ओवर क्राउडिंग की वजह से समटाइम ऐसा होता है, बिकॉज डिस्टेंस होता नहीं है और पर्सन टू पर्सन कम्युनिकेट होने की वजह से ये चीज़ जो है स्प्रेड करती है। और फोर्थली एटमॉस्फेयर जो है वो ज़्यादा होता है, बिकॉज क्विक वेरिएशन होती है टेम्परेचर में जब, तो उसकी वजह से ऐसा होता है, यानी कि मौसम की तब्दीली की वजह से। फिर डस्ट एंड स्मोक, ये बहुत ज़्यादा चीज़ें काउंट करती हैं कि इनकी वजह से भी समटाइम ऐसा होता है। एलर्जिक राइनाइटिस यूजुअली हाउस डस्ट की वजह से भी होता है, जैसे ये है कि सफाई वगैरह के दौरान में ऐसा होता है। और ये है कि पॉलेंस की वजह से भी ऐसा हो जाता है। फंगल स्पोर्स हो सकती हैं जिनकी वजह से होता है। प्रोटीन्स होती हैं कुछ ऐसी जो एलर्जिक कॉज करती हैं। कुछ डैंड्रफ होता है एनिमल्स का जिसकी वजह से ऐसा होता है। इम्पॉर्टेंट इज़ द थिंग कि इसकी सिम्टम्स क्या होती हैं। आपके पास पेशेंट जब आता है तो आपको ये पता होना चाहिए कि क्या सिम्टम्स हैं, जो ये कॉमन कोल्ड है और कोराइजा है या फ्लू और कफ है। उसके साथ ही साथ आप देखेंगे कि पेशेंट आपको बताता है दोनों कंडीशंस में, दोनों किस्म का जो फ्लू है, कोल्ड है, इसमें नेज़ल ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है, नाक बंद होगा पेशेंट का, बाउट्स ऑफ स्नेजिंग होंगे, यानी यकायक छींकें आनी शुरू होती हैं और बहुत ज़्यादा लगातार छींकें आती हैं पेशेंट को। एक ही टाइम में 1 से 10 छींक आ जाती है, स्नीजिंग होती है इतनी। और साथ ही साथ एक्सेसिव नेज़ल डिस्चार्ज होता है, यानी नाक बहने लगता है। अच्छा, स्टार्टिंग में आप देखेंगे तो ये वाटरी होता है, बट विद द पैसेज ऑफ टाइम थिक होना शुरू हो जाता है और म्यूकॉइड हो जाता है, यानी इसमें म्यूकस ज़्यादा हो जाती है। नेज़ल मिक्रोजा स्वेल कर जाते हैं और स्लाइटली ब्लूइश इन कलर हो जाते हैं। फिर ये कि अर्ली सिम्टम्स आप देखें तो उसमें चिलीनेस भी होगी, पेशेंट को सर्दी लगेगी। और इसके अलावा लैंगर होगा, बहुत ज़्यादा थकावट का एहसास, मस्कुलर पेन होगी, यानी तमाम बॉडी में मसल्स में पेन होगी। इसके अलावा स्लाइटली फीवर भी हो जाया करता है। स्टेफिनेस और ड्राइनेस ऑफ नोज, यानी दोनों चीज़ें आप देखते हैं। और साथ ही साथ समटाइम ऐसा भी होता है कि सोरनेस भी होती है, और फ्रीक्वेंट स्नीजिंग, यानी स्नीजिंग बहुत ज़्यादा होती है और साथ में साथ दुखन का एहसास होता है नाक में भी। और सेंस ऑफ स्मेल और टेस्ट जो है ना वो इम्पेयर कर जाती है, यानी इसमें प्रॉब्लम आने लगती है। ऑफनली साथ में पेशेंट को सोर थ्रोट भी होता है, यानी गला दुखता है, हस्की वॉइस हो जाती है, बहुत ज़्यादा खुरदरी सी भारी सी आवाज़ हो जाती है, ड्राई कफ होती है। और यूजुअली ये तमाम कंप्लेंट्स जो हैं पेशेंट को रात को बहुत ज़्यादा इरिटेट करती हैं। अगर इसको प्रॉपरली ट्रीट ना किया जाए या खुद ब खुद ये 5 से 7 दिन के बाद ठीक नहीं हो,
तो कॉम्प्लिकेशंस जो हैं फर्दर हो जाया करती हैं, जिनमें साइनोसाइटिस हो जाता है। इसके अलावा ब्लॉकेज हो सकती है यूस्टेशियन ट्यूब की, यानी कान की जो नाली है उसमें कोई ब्लॉकेज हो सकती है और उस ट्यूब में प्रॉब्लम आ सकती है। टेम्प्रेरी उसकी वजह से डेफनेस भी हो जाती है सम टाइम, लेकिन वो टेम्प्रेरी होती है, यानी बहरापन हो जाता है लेकिन आर्जी। इसके अलावा ब्रोंकाइटिस हो सकता है या ब्रोंकोनिमोनिया भी हो सकता है पेशेंट को। जी, तो बात करते हैं ट्रीटमेंट के हवाले से। तो ट्रीटमेंट के हवाले से आपको बताती चलूँ कि इसमें हम एकोनाइट देते हैं। जैसे पेशेंट को एकदम से अभी लगता है कि पेशेंट को ज़ुकाम हो गया और अभी उसको सर्दी लग रही है और तबीयत ख़राब हो रही है, तो फर्स्ट रेमेडी इज़ द एकोनाइट। और फिर नक्स ओमिका है, बहुत अच्छा काम करती है जहाँ ड्राई और फ्लुएंट स्टॉपेज ऑफ नोज़ हो, वहाँ पर विद कॉन्स्टिपेटेड बाउल्स भी हों साथ में, तो फिर ऐसा होता है। आर्सेनिक को यूज़ किया जाता है जहाँ वाटरी थिन एंड फ्लोरेटिंग डिस्चार्ज होता है बहुत ज़्यादा, तेज़ाबी किस्म का, एसिडिक टाइप का, और स्पेशली विंटर कोल्ड्स में ये बहुत ज़बरदस्त है। इसके अलावा आर्सेनिक आयोडाइड यूज़ की जाती है, जो जब नोज़ में और थ्रोट में बर्निंग फीलिंग हो आ रही होती है तो तब बहुत अच्छा काम करती है। एलियम सीपा बहुत ज़्यादा फेमस है इस हवाले से कि प्रोफ्यूज डिस्चार्ज होते हैं बर्निंग लाइक, और टीयरिंग होती है बहुत ज़्यादा आँखों में से। फिर स्नैपिस है, इसमें डिस्चार्ज तो कोई नहीं होता, ड्राइनेस होती है बहुत ज़्यादा, बट हीट होती है नोज़ में बहुत ज़्यादा फील पेशेंट को। इसके अलावा बहुत सारी मेडिसन है, नेट्रोम्योर बहुत अच्छी मेडिसन है, बेला है, मार्कसॉल है, यूफ्रेजिया है, फिर ये कि जस्टिशिया है, पल्सा, हाइड्रास्टिस, कैम्फर, सब बहुत अच्छा रिजल्ट देती हैं। जल्सीमियम ये ब्रेकअप करती है कोल्ड को बहुत अच्छे तरीके से। फिर ये है कि स्टिक्टा है, कांस्टेंट डिज़ायर टू ब्लो द नोज़ हो, यानी कि बिल्कुल नाक बार बार ब्लो करना चाहे पेशेंट, और लेकिन बाहर कुछ भी नहीं आता, ये चीज़ होती है। फिर इसके अलावा जो है ना बेलिस बहुत अच्छा काम करती है, ओवर हीटेड होने की वजह से ज़ुकाम हो जाए, नज़ला ज़ुकाम वगैरह, या फिर आइसी ड्रिंक्स की वजह से हो जाए तो बहुत अच्छा काम करती है। फिर सेंगुनेरिया है, एसिड सर्कोलेक्टिक है, बेशुमार मेडिसन है। और फिर यह है कि एक चीज़ आपको बताती चलूँ कि बेसिलिनम 200 में अगर ओकेजनली साथ ही साथ देते हैं तो फिर ये इसको बहुत अच्छे तौर पे क्योर कर देती है। और इसके लिए बहुत सारी और चीज़ें हैं जो इस्तेमाल की जाती हैं यूजुअली रूटीन में। तो उसके लिए मैं आपको बताती चलूँ कि जहाँ मेडिकेशन की जाए उसके साथ साथ अवॉइड करें कि जब भी बाहर निकलें तो मास्क का यूज़ करें, और उसके साथ ही साथ ऐसा कीजिए कि दिन में या रात में ऐसा करें कि एक दफ़ा दिन में जो है वो हनी के साथ वार्म ल्यूक वार्म जो वाटर होता है, नीम गर्म सा पानी, उसमें 1 चम्मच शहद डाल के और चाहे तो चंद एक कतरे उसमें लेमन के डाल के अगर पीते हैं तो ये बहुत जल्दी क्योर कर जाती है कंडीशन। आज के लिए इतना ही, किसी नेक्स्ट टॉपिक तक के लिए इजाज़त दीजिए, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करना ना भूलिए। थैंक यू सो मच।